Here, I warmly welcome you all in new phase of learning and this time pandemic COVID-19 outbreak. Consequences are standstill economy. That shattered the development which we were paving from previous few decades have brought to one of the pause. The next thing, international integration, globalization era marks a standstill as well. So international trade has the aspect. Even manufacturing sector marks its severe hammered due to pandemic COVID-19. Standstill economy, but tertiary sector, service rendering sector have emerged out as a global prominent player. So we are analyzing each aspect, whether it is advantageous or disadvantageous, whether it is suffering or whether it's a good outcome or positive sign. So let's analyze today's national income aspect in it. So warmly welcome you in this phase to analyze national income. We will discuss the measurement of national income, which has performance of the country evaluation. This evaluation marks us with related aggregative some basic concepts. कुछ जुड़े हुए तत्व जो देश की आमदनी के स्रोतों को दिखाते हैं और परखते हैं. Let's look. Scholars, as you all know that we are pursuing this chapter, and hereby I am giving you a short explanation of the economics national income chapter. It means to say performance of an economy, and this performance mark you with the word fiscal year earning, and that accounts to GDP because it is counted in the production phase. Firstly, production phase, then it is value added method, then we have the output generate income cycle, and this income cycle generates your expenditure, and this three accounts to form national scholars. Once again we have assembled, and this time it is online learning platform, and with the objective of physical connectivity I am hereby presenting you with the same topic, that is said to be the economics class, and it's national income based class, and it included aggregate relatives. But when we used to assess earning of the country, national income is earning of a nation, and it is done in total production. घरेलू उत्पाद कहते हैं बेटा इसे. इट इज योर टोटल प्रोडक्शन इन एन इकोनॉमी. एक देश में टोटल प्रोडक्शन जो इकोनॉमी में है वो होगा तो विद इन द कंट्री, विद इन द नेशन, तो वो है आपका जीडीपी एमपी, एंड इट इज बीन प्रेजेंट इन द इकोनॉमी विद इन योर कंट्री, एंड दैट मार्क यू विथ अ फेज नंबर वन फॉर नेशनल इनकम. ये बहुत सारे जुड़े हुए कंसेप्ट हैं जो आपका जी डी पी एम पी है, ये बाद में एन डी पी एम पी हो जाता है, फिर हम इसे एन डी पी एम पी को एन डी पी एफ सी करते हैं. दैट इज अ जर्नी टू कैलकुलेट नेशनल इनकम, एंड दिस जर्नी इंक्लूड्स एग्रीगेट. एग्रीगेट मीन्स रिलेटेड कंसेप्ट, उससे जुड़े हुए तत्व जो उसको फुलफिल करते हैं, पूरा करते हैं. एंड दीज आर बेसिक एग्रीगेट्स, एंड द फर्स्ट एग्रीगेट यूज टू से जी डी पी एम पी, घरेलू उत्पाद इन हिंदी. बेटा इट इज टोटल प्रोडक्शन इन एन इकोनॉमी. एक देश में टोटल प्रोडक्शन है और वो उस कंट्री के अर्निंग में काउंट होता है. टोटल प्रोडक्शन है तो दैट मार्क्स यू द वर्ड विद फाइनल गुड्स एंड सर्विसेस. This is said to be output. This is said to be your output. GDP MP is your output delivered to you as a final goods and service produced within a year. एक time में, एक one accounting year में, otherwise one fiscal year में, it is manufactured, produced. Look, produced within a year in domestic territory.
कहने का मतलब है बाउंड्री ऑफ अ नेशन, देश के अंदर अंदर घरेलू उत्पाद है बेटा। इट मार्क यू विद इन द बाउंड्रीज ऑफ योर डोमेस्टिक कंट्री एंड टेरिटरी। इट मार्क्स यू विद दिस फेस। इट इज फर्दर क्लासिफाइड ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट मार्केट प्राइस। सो लेट्स क्लासिफाई कि ये क्या क्या इंक्लूड करता है। ग्रॉस, तो इट इंक्लूड्स डेप्रिसिएशन। डोमेस्टिक, डोमेस्टिक मीन्स टू से विद इन द कंट्री प्रोडक्शन। आपको मैंने अभी कहा घरेलू है तो मार्क करेगा आपकी डोमेस्टिक टेरिटरीज को, यानी देश के अंदर होने वाला उत्पादन, यानी विद इन द कंट्री प्रोडक्शन। देन यू हैव एमपी। एमपी मीन्स टू से मार्केट प्राइस। अभी मार्केट प्राइस का सारा सिनेरियो बेटा ये है दैट यू हैव इंक्लूडेड एनआईटी। एनआईटी का मतलब होता है नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस, लाइक आपकी जीएसटी इंक्लूडेड है इसमें। और इसमें एक्सक्लूडेड है सब्सिडीज, यानी कि जो आपको ग्रांट गवर्नमेंट की साइड से मिलती है, जैसे गवर्नमेंट ग्रांट देती है, गवर्नमेंट ग्रांट जो रिसीविंग है, जो रिसीव्ड है बेटा। टैक्सेस आर पेड, टैक्सेस पेड है और सब्सिडीज रिसीव्ड है, और ये दोनों अपने आप को अगर जीडीपी में इंक्लूडेड दिखाती हैं तो देन इट इज सेड टू बी मार्केट प्राइस। नाउ वी हैव टू ब्रॉट इट टू वेरियस अदर फेजेस। हमें जीडीपी एमपी है, हमारे पास मार्केट प्राइस है, हम ग्रॉस पे हैं तो हमें ग्रॉस से नेट पर जाना है। देन जी टू एन मीन्स टू से माइनस डेप्रिसिएशन। दिस इज ग्रॉस। जब हमें ग्रॉस से कहां जाना है, नेट पर, तो वी एक्सक्लूड, हम छोड़ देते हैं डेप्रिसिएशन। देन हमें एमपी से, एमपी यानी मार्केट प्राइस से कहां जाना है, फैक्टर कॉस्ट पे। तो फिर हम एक्सक्लूड करते हैं एनआईटी को एंड हम माइनस कर देते हैं बेटा एनआईटी को, एंड इवन सब्सिडीज आर ऑल्सो डेल्ट हियर। बेटा जीडीपी एमपी से आपको एनडीपी एमपी तक जाने की जगह आपके पास क्या आना चाहिए, एफसी। अगर आपको देखो जीडीपी एमपी से एनडीपी एमपी तक जाना है तो देन यू विल डिडक्ट डेप्रिसिएशन। इफ अगर ये वाला एमपी भी आपको एफसी चाहिए, जैसे देखिए जीडीपी एमपी से हमें एनडीपी एफसी जाना है, तो मार्केट प्राइस से क्या जाना है, फैक्टर कॉस्ट। तो हम दोनों ट्रीटमेंट का मर्जर कर देंगे, दोनों ट्रीटमेंट का मर्जर करेंगे। देखिए पहले हमने डेप्रिसिएशन माइनस किया था तो हमारा एनडीपी एमपी था, अब हम एमपी से एफसी जा रहे हैं तो हमने एनआईटी को माइनस किया था। इन द सेम वे इसे दोनों को एड ऑन करके इसका ट्रीटमेंट हो जाएगा जीडीपी एमपी को एनडीपी एफसी कन्वर्ट करने में। देन वी विल माइनस एनआईटी एंड देन वी विल माइनस डेप्रिसिएशन। दिस एनडीपी एफसी इज योर डोमेस्टिक इनकम, या आपकी कंट्री में होने वाली इनकम है, डोमेस्टिक इनकम डिलीवर्ड टू फैक्टर्स, सो कॉल्ड डोमेस्टिक फैक्टर इनकम। सो हैव अ जूम बोर्ड लुक एंड हेयर बाय वी आर कंक्लूडिंग इट फॉर द फर्स्ट फेज। सो लेट्स मीट फॉर नेक्स्ट फेज। डिजिटल कनेक्टिविटी विद फिजिकल क्लासेस एंड हेयर बाय वी आर कंक्लूडिंग इट फॉर टूडे विद द सेशन फॉर द कैलकुलेशन assessment relative term, and that is introduced to you for the first phase, and next time I will bring something else for you. So with this promise, thank you for visiting. See you again soon.